देख रही थी बंदे निकालने में पूरा छोटे या चलो तो ढूंढा भी नहीं जा रहा इसका और ज्यादा तो नहीं हो रहा है ना देखा ये पूरा हो गया वजन बात थोड़े पिंजे सिर की बाय वो प्लेट आपको ठीक है रात से नहीं मत आए हो देना हारो आप कितने ओ और भी चारों अभी शॉट और जेल कार के चोट थी छोटी छोटी मार के हां छोटे छोटे मारे तो बिल्कुल करा मुसल होती इधर प्यारे ने बाहर ना सुन लो ये तो है तो नॉर्मल सारा है नहीं के आदमी को बार कितनी बात ये तो पहले ट्रेडिंग लगे यार अगली भी ट्रेड आप मारो सजीली ठीक है ये सजीली दूनी मशीन तेरा नहीं बात नहीं ना ये देखिए ना थोड़ा सा पूछ लो यार नहीं फिर भी आ गए यार पूरा तो यार सर आपको चाहिए ना गाड़ी में मुझे तो हमारे छोड़ा क्या गल्ला ये नहीं फौजियों का काम कोई नहीं एक जन क्या ले जाए ना लोग बड़े हैं ये काम छोड़ ले होगी पागल है यार तो कर और भाई फौजी सारा रोता छोड़ छोड़ लू जाओगी
इधर खत्म हो गया आया आया बटा आया नहीं सारे बटा प्रति ये जैक है जरा पार तला लगे जा जगह ना खिला पका तो नहीं लगे वो आनी पटरियां आनी जान कोई ना रहा रुकियो ना क्या चांद वजन क्या ये गारेज है जी जी लगी दे क्या हो रहा है चली तो ये भी हो गया ये हम ये तो देखो कितनी प्यासी पता लगी आती है छुट्टी होता सही क्या उनको वो बाहर के लेकिन वो हल्दी भी नहीं हो रहा है ये नहीं हल्दी पूरा सेटल लगे तो हल्दी वो था ये सेंटर में चेक करना था कि चेक करके गोली लगे 12 किलो से इनको मोड़ के फिर कर दे लगी वो तो सुनियो वो लगी थी पार्किंग गोल्ड शायद ना ऑर्डर लेनी है नाल के लगी थी वो नहीं होने एक ये लगी थी वो आइए अच्छा ठीक है चल आनो यार बैठ ग्रीस कर दो हां कल चढ़ गई इस तरह ये मशीना रुले मार के नीचे रुला भी चढ़े रुला मार के चढ़ और रुला भी चढ़े एक चढ़े दो तीन चढ़े बस रेडी पांचों तो रुला ब्लॉक को पाए था कि ढेरी ब्लॉक है बाल्टी से ब्याह करना होता है और किसी चढ़ तो तीन बार तो ब्याह बना मोड़ करे चढ़ डाक तो रात चढ़ दियो पूरी ध्यान लाइए ट्रैक्टर को टूट जाएगा नो ट्रैक्टर को था ये है आज में ट्रैक्टर आ जानी हो यार बस नहीं हो ये दा इशारा तो क्या है ट्रैक्टर में धुआं काट दो थोड़ा बाहर आने को ए आज बैठ बैठ नो को दो ना हाथ को एक तो ना दे इस तरह कौन आता अंतरा पंचरे का वो कैसे कर दियो पंचरो पार है और बार ए ये आइए बस लाने की खबर लगा वो है 10 दिन भी बहुत नहीं वो आया क्या होता है उधर से यार करो कम 4 दिन में है बहुत बंदा आया था लागी ये बात मुश्किल है कितने में वहाँ में इंतजार में ये बोल लगे वो था टाइप बड़ी दिख रहा अरे क्यों ये और कौन लगे
यार बात की बड़ी यार चला दे उस वीडियो चला दे हाथ लाए और दे चलो वीडियो सारे हुए हैं लेकिन वो आप भी छोटी श्री पार पड़ी चले बड़े वाजरी में ना पड़ी पड़ी चले बड़े श्री मेरा पड़ी मालिक हंसते हो पाकिस्तान के मालिक जगड़ी पड़ा लाएगा सारे फौजी जगत में पड़ा लाएगा उसमें नहीं कोई लाया ही नहीं मैंने बोलाएगा फोकस करी जा रही है फौजी अच्छा काम कर रहा है नेपाल में फोकस करी नहीं करना आप बातें नहीं आना चाहूँगा झगड़ा मंगाओ दो भरपूर गया ना मशीन आई देखिए मशीन में बड़ा काम बड़े सारा
बानवे वाला लगे और लोग जिंदे आते हैं बहुत ठीक काम हो 6 महीने लगे ना 6 महीने लगे ना जी 2 दिन में जाए 2 दिन में 6 महीने जोड़ के तो ले तने है ना गुजारा करो कुछ तो पुरानी मशीन को बस के लेके कि पुराने जमाने में 6 महीने भी नहीं है मशीन होने ने बावजूद 2 दिन में नहीं लागे एक काम दादा अपनी जो भी है करो से जानते हैं करो करो के ना है इधरों पारा गुचाना हां इधरों पारा गुचाना ये गाना सुना ये तो इधरों पारा गुचाना जाने उसी लगने के 6 महीने काम लगे रहे आप ये पैसे बाकी है आपके सामने भी क्या है कि 2 दिन में चले चलो जो भी है ठीक है ये देखे तेरे से चढ़े हां ना उस सबन वाले से मशीन बहुत फास्ट है बाबा को क्या कसम से आसी हम करती है हम दर्दी और ये शुरू करते थे कि जब दर्दी करो ना मैं शुरू को पहले साफ करना था ना ये रोला या जो काट या जो निकल या जो ये से मलबा अगर मुझे नहीं लाई राग की पूरा शक्तन लगे देना वो नहीं आप खींच रहे हैं लाले अच्छा कर रहे हैं लाले क्रेजी डालो और दियो दूध दिया इनको आप ये दान पैसे नहीं हो जाए भाई आप जाएंगे आप को चेक करें कौन बोलते ए पे देना से तो गड़ी को था से तो गड़ी जोड़ी हैं इधर मोड़ का गड़ी को था आ लो जल्दी लो पे दो दिल के नजर बाहर हो गई तो लौड़ा कितने पैसे गल करो लाइव लाई दियो मान लाइव लाइव और उड़ता रहेगा गल करो लाइव लाइव जो सदिया की चादरो ये बंदे राख रहे हैं छीन ये तो कितने सनी का पर सोता है कितने काले भी